लॉस एंजलिस में आग क्यों लगी, अभी इस हवाले से कुछ मालूम नहीं हो सका। अलबत्ता आग बड़े पैमाने पर फैल जाने के बायस तबाही का सबब क्यों बनी, इसका जवाब ये है नाज़रीन कि मौसमियाती तब्दीलियां कैलिफोर्निया में 2022 से 2023 के दौरान खूब बारिशें हुई, जिनकी वजह से झाड़ियां घास फूस ने खूब परवरिश पाई। इसके बाद से अब तक लॉस एंजलिस को खुश्क साली का सामना करना पड़ रहा है। तो ये जो झाड़ियां हैं ये सूखकर ईंधन की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। लॉस एंजलिस में चूंकि बहुत तेज हवाएं चलती हैं, इसीलिए जब किसी वजह से यहाँ आग लगी तो वो फैलती चली गई।